औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर। आज हमने आपको बताना डेल्टा सीएफ के बारे में। डेल्टा सीएफ के बारे में मुकम्मल आपको डिटेल बताएंगे, क्या इसके बेनिफिट हैं, क्या इसके साइड इफ़ेक्ट हैं, लॉस पे इसकी डिटेल बताएंगे। और सबसे अहम चीज़ मैं आपको बताता चलूँगा, डेल्टा सीएफ एक ऐसा सिरप है जो कि फ्लू, इसके अलावा कोल्ड और फीवर में भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। डेल्टा सिरप को अगर आपको सर्दी लगती है तो फिर भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले मेरे उन नए ज़मीन से गुजारिश कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पुराने ज़मीन से गुजारिश है कि मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखा करें ताकि आपको इसकी मुकम्मल डिटेल मालूम हो सके। दूसरी बात, एक चीज़ मैं आपको बताता चलूँ, रेल्टा सी एफ एक, क्योंकि इसके अंदर पैरास्टामोल है और क्लोरोफेनामिन फार्मूला तैयार किया गया है। रेल्टा सी एफ एक अच्छा और बेहतरीन कंपनी फॉर्मेटिक कंपनी का है। रेल्टा सी एफ इसके अलावा आप खांसी में भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बच्चों और बड़ों, बच्चों से लेकर बड़ों तक आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा रेल्टा सेफ की एक और अहम चीज़ बताता चलूँ कि एक बहुत अच्छे फ्लेवर में भी है। इसको आप बेफ़िक्र होकर इस्तेमाल करें। छोटे बच्चे इसको ऐसे इस्तेमाल करें, एक पैदाइश से लेके एक साल तक आप आधा चम्मच सुबह दोपहर शाम, यानी कि ट्रांसफुल आधे चम्मच, आधा सुबह दोपहर दोपहर, दो सुबह दोपहर शाम। इसके अलावा 3 से 5 साल तक 1 चम्मच से लेकर सुबह दोपहर शाम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा एडल्ट यानी कि बड़े बड़े लोग, यानी कि फुल उम्र के लोग इसको सुबह दोपहर शाम दिन में 4 दफ़ा 2 चम्मच, 1 से 2 चम्मच तक इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरी बात इसको बताता चलूँ, अगर आपको सर्दी लगती है फिर भी आप इसको रेल्टस को इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि खुश ज़ायक़ा और बेहतरीन सिरप है। इसके अलावा रेल्टस ये भी इसके ऐसा कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है जो कि आपको नुकसानदेह हो। बाकी रहेगी बात इसकी रेल्टस सी एफ के बाद मुख्तलिफ ब्रांड हैं सी एफ के, लेकिन रेल्टस सबसे अच्छा ऐसा है कि इसका एक जो खुश ज़ायक़ा सिरप है। रेल्टस सी एफ के इस्तेमाल से अगर आपको कोई ऐसा मसला पेश आए, यानी कि आपको चक्कर आना शुरू हो जाए, इसके अलावा अगर आप ड्राइविंग कर रहे हैं तो फिर इसको रेल्टस सी एफ घर के इस्तेमाल ना करें। अगर इसके अलावा अगर आप रेल्टस सी एफ के इस्तेमाल से अगर आपको कोई मसला पेश आ रहा है तो अपने ज़ाती मौले से मशवरा करके इस्तेमाल किया करें। वैसे अगर आप कोई भी मेडिसिन इस्तेमाल कर रहे हैं अपने अपने ज़ाती मौले से, मेरे यूट्यूब चैनल को देख कर इस्तेमाल किया तक आपको उसकी कोई मसला पेश आना। अगर मेरी वीडियो अच्छी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने और दोस्तों को कहें कि अल्लाह।